अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग। ऐसा व्यू फैसलाबाद में मैंने पहले कभी नहीं देखा। क्लाउड्स कॉम्बिनेशन ऐसा, जस्ट लुक एट द स्काई। देख सकते हैं आप, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे वो फिल्म थी ना एवटार, उसमें पेंडोरा जो था एक अलग प्लेनेट, वैसी मुझे लग रही है बादलों की सिचुएशन। कोई छोटा बादल उधर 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 और दूर दूर तक ऐसे ही है। अमेजिंग। लेट मी शो यू। ये देखें, पाए ऐसे होते हैं। ये मेरा व्लॉग अपलोड हो रहा है वाया 3G। One, two, three। क्या लगता है कैसा होगा? Any guesses? You wanna see? पिक्चर तो बनती है। ईद मुबारक। आवाज नहीं आई। ओके। अस्सलामुअलैकुम। कौन सी देखने आए हैं आप? पंजाब नहीं जाऊंगी। आप कौन सी देखने आए हैं? पंजाब नहीं जाऊंगी। और आप? नाम ओके, दोनों बराबर जा रही हैं और दोनों शायद हिट होंगी। दोनों हिट हैं बॉस। जितना रश इस वक्त यहाँ पे है, अपनी बारी तो यहाँ पे नहीं आनी। मैं फिर किसी और दिन आऊँगा। लेकिन आप देख सकते हैं कि लोग सपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तानी सिनेमा को। पाकिस्तानी सिनेमा को सपोर्ट करना चाहिए, तो आप जाएं और देखें नामालूम 2 और पंजाब में जाऊँगी। जहाँ पे हम साल में बहुत दफ़ा आते हैं, तो जिन लोगों से हम बहुत बार मिलते हैं पूरे साल में, उनसे कनेक्शन बन जाता है। वो हमारे कुछ लगते हैं नहीं लगते, डजंट मैटर, उनसे कनेक्शन जुड़ जाता है। इस वक्त मैं आया हूँ फैंसी
आई डोंट नो कि आपको नेम नज़र आ रहा है कि नहीं, लेकिन ये वो प्लेस है जहाँ पे मैं साल में काफ़ी टाइम आया हूँ, बहुत दफ़ा आया हूँ उधर। तो यहाँ के गार्ड से, अंदर जो वेटर्स हैं उनसे एक कनेक्शन जुड़ गया है, क्योंकि मैं बहुत दफ़ा आया हूँ। तो आज मैं आया हूँ ईद पे उनसे मिलने, पता नहीं कुछ खिलाएंगे कि नहीं फ्री में। लेट्स ट्राई। चलें अंदर जाके मिलते हैं। आई थिंक आई नीड अ शेक, शायद कुछ मेन्यू में बढ़िया हो, देखते हैं। ईद मुबारक। एट होम 12 बजने वाले हैं। लेट नाइट शूट। आई होप यू एंजॉयड द व्लॉग। अल्लाह हाफिज एंड टेक केयर। सब्सक्राइब। ओके, चलो भाई शूटिंग करें अब। कपड़े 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 कॉस्ट्यूम।